अभी हम नगर ब्रिज पतली पुल के पास हैं। आप देख रहे हैं कि कुछ मशीनें यहाँ काम कर रही है, लेकिन जैसा काम होना चाहिए उस तरीके से काम नहीं हो रहा है। ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ कोई सिस्टम अभी पूर्ण रूप से ठीक नहीं चल रहा है, और जिस तरीके से कार्य चल रहा है तो यहाँ पर कोई टेम्परेरी कनेक्टिविटी बनाना भी बहुत मुश्किल का काम है, और बहुत मुश्किल हो सकती है। अभी ऐसा लगता है कि 10-15 दिन अभी लगेंगे, और हो सकता है ज़्यादा भी लगे। तो फिलहाल नगर और पतली पुल के बीच में जो कनेक्टिविटी बननी है वो बनते हुए नहीं दिख रही है। अभी भी लोगों को बहुत इंतज़ार करना पड़ सकता है। तो आप देख रहे हैं कार्य बहुत धीमी गति से चल रहा है। नगर ब्रिज पतली पुल। थैंक यू।